अगर आपको लंबे समय से खांसी है, खांसी का बहुत ट्रीटमेंट आप करा रहे हैं, कई सारे एंटीबायोटिक्स खा लिए, कई सारे होम रेमेडीज़ करा लिए, कई सारे आयुर्वेदिक मेडिसिन या कई तरह तरह की दवाइयाँ खाने के बाद आपको जब खांसी में रिलीफ नहीं हो रहा है, तो एक ऐसे मेडिसिन इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा जिससे आपकी खांसी, चाहे वो सूखी खांसी हो, चाहे बलगम आता हो, किसी भी प्रकार की खांसी हो, छाती से शीशी की आवाज़ आती हो, ब्रोंकाइटिस हो गया हो, लंग्स के अंदर सूजन हो गया हो, छाती के अंदर बलगम जमा हो गया हो, उन सभी प्रॉब्लम्स में बहुत ही उपयोगी मेडिसिन आज आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हूं। सो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आप इस तरह की हेल्थ बेस्ड वीडियोस देखना चाहते हैं, अपने हेल्थ को फिट रखना चाहते हैं, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग वीडियोज मिलती रहेंगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि ऐसे कुछ कारण होते हैं जिनकी वजह से आपके लंग्स के अंदर सूजन आती है, बलगम बनता है और उनके कारण आपको खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है। खांसी की आपने बेसिकली कई सारी दवाइयाँ खाई होंगी, लेकिन खांसी आपकी ठीक नहीं हो रही है। और ये एक ऐसा सीजन है, ऐसे कई सारे वायरसेस एनवायरनमेंट में है जो आपकी खांसी को जाने नहीं दे रहे हैं, जिनमें से कुछ कारण मैं आप सभी को बताऊंगा जिसकी वजह से कॉमनली आपको खांसी होने की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। सबसे पहला कारण दोस्तों, आपको अगर ट्यूबरक्लोसिस की प्रॉब्लम है, उसके कारण भी आपको खांसी की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ट्यूबरक्लोसिस के अंदर लंग्स वीक होना धीरे धीरे स्टार्ट हो जाते हैं और लंग्स के अंदर की जो सेल्स होती हैं वो भी धीरे धीरे काम करना कम कर देती हैं, जिसकी वजह से मरीज को सांस फूलना, खांसी होना या बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जिसमें वजन गिरना, फीवर रहना, लो ग्रेड बुखार रहना, इस तरह के ऐसे लक्षण होते हैं जिसमें आपको सूखी खांसी भी एक कॉमन लक्षण होता है। तो सूखी खांसी आपको रह सकती है। इवन कई मरीजों को बलगम आता है और बहुत ज़्यादा बलगम आने की वजह से उनको कई सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। दूसरा कारण होता है दोस्तों, या तो आपके लंग्स के अंदर जो ब्रोंक्यूल्स हैं उनके अंदर सूजन हो गई है, जिसे हम ब्रोंकाइटिस कहते हैं। यानी कि आपके लंग्स के अंदर जो ब्रोंक्यूल्स हैं, जो हवा आने और जाने का रास्ता है, अगर उसी में सूजन हो जाएगी, ब्रोंक्यूल्स के अंदर सूजन हो जाएगी, या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम अगर आपको लंबे समय से है, तो ऐसी स्थिति में भी आपको सूखी खांसी और बलगम के साथ खांसी आ सकती है। इसके तीसरा कारण दोस्तों होता है, अगर आप स्मोकिंग करते हैं, एक लंबे समय से आप स्मोकिंग कर रहे हैं, जो काफ़ी टाइम हो चुका है, अगर आप बीड़ी पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, उसकी वजह से भी आपको खांसी हो सकती है। वो भी एक खांसी का कॉमन कारण हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों, कई लोग हैं जो टबैको का सेवन करते हैं, कई लोगों को टबैको की वजह से भी खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है। कई मरीज ऐसे हैं जो ऐसी जगह पर काम कर रहे हैं जहां पर पॉल्यूटेंट एरिया बहुत ज़्यादा है, यानी कि उनके आसपास धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा रहती है। ऐसी स्थिति में भी उनको खांसी की प्रॉब्लम हो सकती है। कई मरीज ऐसे हैं जो ऐसी फैक्ट्रियों में काम कर रहे हैं जिनको धुआं बहुत ज़्यादा लगता है, जिनको केमिकल्स से सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। जैसे कि कई सारी ऐसी फैक्ट्रियाज होती हैं जिनमें बहुत सारे ऐसे चीज़ें बनती हैं जिसमें धुआं का बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, तो धुआं की वजह से भी बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम हो सकती है। पांचवा कारण दोस्तों, कि आपके एनवायरनमेंट में जहां आप रह रहे हैं, जो आपका एनवायरमेंटल एरिया है, वहां पर भी आपको बहुत ज़्यादा इन्फेक्टियस वायरसेस हो, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो, बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेंट वहाँ पर पाए जाते हो। ऐसी स्थिति में भी आपको कफ यानी खांसी की प्रॉब्लम, रेस्पिरेटरी सिस्टम की प्रॉब्लम आपको मिल सकती है। कई मरीज ऐसे होते हैं जिनको सीओपीडी की प्रॉब्लम होती है, यानी कि लंग्स के अंदर एक ऐसी बीमारी हो जाती है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा लंबे समय तक खांसी की प्रॉब्लम हो सकती है, जिसे हम सीओपीडी कहते हैं। ऐसे मरीजों को भी खांसी की प्रॉब्लम लंबे समय तक रह सकती है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं और आपको कौन सी दवाइयाँ उपयोग करनी चाहिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले मेडिसिन ब्रायोनिया। अगर किसी को मुंह सूखता है, गला सूखता है, उसको ड्राई कफ होता है, लंबे समय से उसको बहुत ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम है और उसको बहुत ज़्यादा उसके लिप्स सूखते हैं, उसके मुंह के अंदर की म्यूकोजा है वो ड्राई होने लगती है, सूख जाती है, और कई सारे बाउट्स मरीज को लंबे समय तक आते हैं, ब्रायोनिया 30 पोटेंशियमो से ज़रूर उपयोग करनी चाहिए। ब्रायोनिया बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है और सूखी खांसी के लिए स्पेशली बहुत इफेक्टिव मेडिसिन ब्रायोनिया एल्वा माना जाता है। ब्रायोनिया एल्वा की 30 पोटेंसी में आपको 4 बूंद सुबह, 4 बूंद दोपहर, 4 बूंद शाम को लीजिएगा, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और बहुत अच्छे तरीके से आपकी खांसी बहुत कम समय में ठीक हो सकती है। दूसरी मेडिसिन है दोस्तों, र्यूमेक्स क्रिस।
ये बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। र्यूमेक्स ऐसे मरीजों को दिया जाता है जिनको लंबे समय से सूखी खांसी की प्रॉब्लम है और कई बार बीच बीच में उनको कई सारे बाउट्स आते हैं। कई बार हुपिंग कफ की प्रॉब्लम्स मरीजों को होती है। ऐसे कई सारे मरीज होते हैं जो खांसी की वजह से बहुत सारी दवाइयां खा चुके हैं, जिनको एलर्जी की वजह से प्रॉब्लम्स होती है, जिनको लंबे समय से खांसी के बाउट्स आने की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा खांसते रहते हैं। ऐसे मरीजों के लिए भी र्यूमेक्स क्रिप्स बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसकी 30 पोटेंसी में 4 बूंद दोपहर, 4 बूंद शाम को, 4 बूंद मॉर्निंग में आपको देना चाहिए। 4 बूंद सुबह, 4 बूंद दोपहर, 4 बूंद शाम को आप दीजिएगा। बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और सूखी खांसी बहुत जल्दी ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। साथ ही साथ आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि कुछ डेयरी प्रोडक्ट्स हैं उन्हें शाम के टाइम पर नहीं खाना चाहिए। स्पेशली दूध की अगर हम बात करें, दूध के अंदर क्या होता है, चिकनाई, और दूध जब आप शाम के टाइम पर लेते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा बलगम बनने की प्रॉब्लम होती है और बहुत ज़्यादा इरिटेट आप हो जाते हैं। तो डेयरी प्रोडक्ट से जितने भी होते हैं उन्हें शाम के टाइम पर लेना अवॉइड करें। चावल अगर आप खाते हैं शाम के टाइम पर आप लेना उन्हें अवॉइड करें अगर आपको उनसे प्रॉब्लम होती है तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं। जूस अगर आप पी रहे हैं तो सुबह और शाम को मत पीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कि आफ्टरनून में आप जूस पिएं, तो ये बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको प्रोवाइड कराएगा। साथ ही साथ ड्राई फ्रूट्स आप ले सकते हैं जो बहुत इफेक्टिव होते हैं। हल्का गुनगुने पानी को आप पी सकते हैं। हल्के गुनगुने पानी से आप गरारे कर सकते हैं, जिसे हम ल्यूकवार्म वाटर के नाम से भी जानते हैं। अब हम बात करते हैं एक सिरप के बारे में जो बहुत इफेक्टिव है और खांसी के लिए स्पेशली बहुत अच्छे तरीके से आपके काफ़ी सारी मेडिसिन को उसके अंदर मिलाया गया है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स को वो ठीक कर सकता है। दोस्तों, मेडिसिन का नाम है स्टोवाल। स्टोवाल सिरप आपको होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिलेगा और इसकी 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर, 2 चम्मच शाम को लीजिएगा। ये कई सारी प्रॉब्लम्स में आपको हेल्प करता है। जिनको ब्रोंकाइटिस है, सीओपीडी है, अस्थमा है, जिनके लंग्स के अंदर सूजन हो गया है, जिनके लंग्स के अंदर बलगम बन रहा है, जिनको गले में प्रॉब्लम्स है, जिनका एयर वे क्लियर नहीं है, यानी सांस आने और जाने का जो पाथवे है वो क्लियर नहीं है, उसको भी साफ करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। स्टोवाल सिरप आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से खरीद लेनी है। इसकी 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर, 2 चम्मच शाम को आप लीजिएगा। अब अगर बात करें ये सभी मेडिसिन में कितना अंतर रखना चाहिए, देखिए ब्रायोनिया और र्यूमेक्स जो मेडिसिन आपको बताया मैंने, उसमें एक मिनिमम 10 से 15 मिनट का अंतर आपको लेना चाहिए और ये मेडिसिन आप कम से कम 15 से 20 दिन के लिए आप लेंगे तो आपकी प्रॉब्लम्स हमेशा के लिए ठीक हो सकती है और आप हमेशा के लिए खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही साथ बात करें हिस्टोवाल के बारे में, हिस्टोवाल सिरप बहुत इफेक्टिव सिरप है और इस सिरप को भी आप 15 से 20 दिन लीजिएगा। बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे और बहुत जल्दी आपकी खांसी ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। साथ ही साथ आप गुड़ खाना स्टार्ट कीजिएगा, गार्लिक खाना स्टार्ट कीजिएगा। 1 किलो आप डेली गार्लिक ले सकते हैं। हल्का सा आप थोड़ा सा कसा हुआ अदरक ले सकते हैं। आप थोड़ी बहुत मात्रा में गुड़ ले सकते हैं। ये डेली आप इनको सेवन कीजिएगा, आप देखेंगे आपकी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी और आपको कई सारी प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, मुझे आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इफेक्टिव होगा और इस वीडियो से आपने बहुत सारी ऐसी जानकारी पाई होगी जो अभी तक आपको नहीं मिली। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आप ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। कुछ पूछना चाहे तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर पूछेगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जिनको बहुत लंबे समय से खांसी हो सकती है या उनको है, तो ऐसे सभी फ्रेंड्स को अपने फेसबुक, सोशल मीडियाज़ पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें, जिससे कि कई सारे लोगों का इस वीडियो से फ़ायदा हो सके। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह की किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिएगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे।